क्या आप भी अपनी छींक को दबाकर रोकने की कोशिश करते हैं? अगर हाँ, तो आप अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी और जानलेवा भूल कर रहे हैं। जो प्रेशर 30 फीट दूर तक कीटाणु फेंक सकता है, अगर आप उसे मुंह दबाकर रोकने की कोशिश करेंगे तो वो भयानक हवा आपकी गर्दन की नसों को फाड़ सकती है, आपके कान के पर्दों को हमेशा के लिए तोड़ सकती है। बात यही नहीं रुकती, कई बार छींक रोकने से दिमाग की नस भी फट जाती है, जिससे मौके पर मौत भी हो सकती है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि छींकने पर लोग गॉड ब्लेस यू क्यों कहते हैं? प्राचीन काल में रोम और ग्रीस के लोग मानते थे कि छींकते वक्त इंसान की आत्मा शरीर छोड़ देती है। खैर, आत्मा तो नहीं, लेकिन विज्ञान कहता है कि छींकते समय छाती का प्रेशर अचानक इतना बदल जाता है कि आपके दिल की धड़कन का इलेक्ट्रिक सिग्नल कुछ मिली सेकंड के लिए रिसेट हो जाता है। यानी दिल रुकता नहीं, बस अपनी एक बीट मिस कर देता है।